बब्बर हाथी को बहुत जोर की छींक आई। छींक। छींक इतनी जोरदार थी कि पंखा घूम गया, चिड़ियों के पंख उड़ गए और बंदर के केले उड़ गए। बंदर चिल्लाया, भाई छींक है या तूफान? बब्बर बोला, क्या करूं, मिर्ची सूंघ ली। तभी खरगोश आया और बोला, हाथी जी को छींक सुपर पावर है। अब बब्बर बना सुपर छींक हीरो। जब भी खतरा आता वो करता अच्छे और सब उड़ जाता।